Hello everyone, welcome to Learn English with Hafsa यूट्यूब चैनल। इंग्लिश को बेटर और इजी वे में समझने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरे हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। आज का जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है ऑड टू अ नाइटिंगेल बाय जॉन कीट्स। जॉन कीट्स ने ये 8 स्टैंजा की पोएम एक दिन में लिख दी थी। एक दिन जॉन कीट्स एक दरख्त के नीचे उदास बैठे होते हैं कि उस दरख्त पे एक नाइटिंगेल आकर गाने लगती है। जॉन कीट्स उससे बहुत लुत्फ़अंदोज़ होते हैं और उसके लिए ये ओड लिख देते हैं। चलिए अब इस ओड का टेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं। माई हार्ट एक्स, मेरा दिल दुखता है, एंड अ ड्राउजे नमनेस पेन्स, और मेरा जिस्म सुन हो चुका है। माई सन्स एज दो ऑफ हेमलॉक आई हैड ड्रंक, और मेरी सेंसेस ऐसा लगता है जैसे मैंने कोई जहर पी लिया हो। और एम्प्टेड सम डल ओपियट टू द ड्रेन्स, या ऐसा लगता है जैसे मैंने ओपियम का नशा कर लिया हो। 1 minute पास्ट एंड द लेथ वार्ड्स हैड संक, 1 मिनट गुजर चुका है और मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं लेथ रिवर में डूब चुका हूँ। इट इज़ नॉट थ्रो एनवी ऑफ दाई हैप्पी लॉट, मैं तुम्हारी खुशी से जेलस नहीं हूँ, बट बीइंग टू हैप्पी इन दाइन हैप्पीनेस, बल्कि मैं भी तुम्हारी खुशी में खुश होना चाहता हूँ। जॉन कीट्स नाइटिंगेल के साथ बात करते हुए ये सब कुछ कह रहे हैं। दैट दाउ लाइट विंग ड्राइड ऑफ द ट्रीज, और तुम कम परों वाली हसीना, दरख्तों की हसीना, इन सम मेलोडियस प्लॉट, ऐसा लगता है जैसे तुम किसी मेलोडियस जगह से आई हो। और पिक एंड ग्रीन एंड शेडो नंबरलेस, किसी खूबसूरत सब्ज़ाजार वाली जगह से आई हो। सिंग्स ऑफ समर इन फुल थ्रोटेड ईज, ऐसा लगता है जैसे तुम गर्मियों के गाने गा रही हो, अपनी फुल जोश के साथ गाने गा रही हो। असल में जॉन कीट्स कहना चाह रहे हैं कि गर्मियों का मौसम बहुत खूबसूरत होता है और ऐसा लगता है तुम किसी ऐसी ही जगह से आई हो जहाँ पर गर्मियों का मौसम था और तुम उसी तरह के गाने गा रही। ओ फॉर अ ड्रॉट ऑफ विंटेज, और शराब के एक घोंट के लिए, दैट हैड बिन कोल्ड अ लॉन्ग एज इन द डीप डेप्थ अर्थ, जिसको एक लंबे अरसे से ज़मीन में गाड़ कर रखा गया हो। टेस्टिंग ऑफ फ्लोरा एंड द कंट्री ग्रीन, और जिसमें से सब्ज़ाजार का जायका आता हो। डांस एंड प्रोविंकल सॉन्ग एंड सन बर्न मर्थ, वो इसको गाते हुए और झूमते हुए पीना चाहते हैं। और फॉर अ बेकर फुल ऑफ वार्म साउथ, और वो प्याला जो साउथ से आई हुई शराब से भरा हो। जॉन कीट्स यहाँ पर हमें बता रहे हैं कि वो किस तरह से अपनी खुशी को एंजॉय करना चाहते हैं, कैसे खुश होना चाहते हैं। फुल ऑफ द ट्रू द ब्लशफुल हिपोक्रेन, और वो प्याला सच्चाई से भरा हो। हिपोक्रेन एक तरह का फाउंटेन होता है जहाँ से पोइट्स पानी पी के अपने आप को ब्लेस्ड फील करते हैं। विद beaded बबल्स विंकिंग एट द प्रिम, और जिसके किनारे पर बबल्स आ रहे हों या तैर रहे हों। एंड पर्पल स्टेन्ड माउथ, और मैं उसको पी के मेरा मुंह पर्पल हो जाए। दैट आई माइट ड्रिंक एंड लीव द वर्ल्ड अनसीन, और मैं उसको पीऊँ और इस दुनिया को भूल जाऊँ। एंड विद दी फेड अवे इनटू द फॉरेस्ट जिम, और तुम्हारे साथ इस फॉरेस्ट के अंदर, इस जंगल के अंदर गायब हो जाऊँ। फेड फॉर अवे डिज़ॉल्व एंड क्वाइट फॉरगेट, मैं तुम्हारे साथ इन दरख्तों में गायब होना चाहता हूँ और भूल जाना चाहता हूँ। बट दो अमंग द लीव्स हैज़ नेवर नोन, जो तुम इन दरख्तों में कभी नहीं जान सकते। द वेरीनेस द फीवर एंड द फ्रेट, ये अजीब व गरीब दुनिया जहाँ बीमारियाँ हैं और परेशानियाँ हैं। हियर वेयर मैन सिट एंड हियर ईच अदर ग्रोन, ये वो दुनिया है जहाँ इंसान बैठते हैं और एक दूसरे की परेशानियाँ सुनते हैं। वेयर पाल्सी शेक्स अ फ्यू सैड लास्ट ग्रे हेयर्स, जहाँ कुछ बूढ़े लोग बीमारियों से लड़ रहे होते हैं। वेयर यूथ ग्रोज पेल एंड स्पेक्टर थीन, और नौजवान कमतर होते जाते हैं एंड डाइज, और मर जाते हैं। वेयर बट टू थिंक इज़ टू बी फुल ऑफ सोरो, जहाँ दुनिया में उदासी के अलावा कुछ नहीं सोचा जा सकता। एंड लेडन आइड डिस्पेयर्स, और चमकती हुई आंखें मायूस हो चुकी हैं। वेयर ब्यूटी कैन नॉट कीप हर लस्ट्रस आइज़, जहाँ खूबसूरती अपनी खूबसूरत आँखों को नहीं रख सकती। और न्यू लव पाइन एट दैम बियॉन्ड टमोरो, और नया प्यार का दरख्त भी एक दिन से ज़्यादा ज़िंदा नहीं रह सकता।
जॉन कीट्स यहाँ पर अपनी उदासी, अपनी मायूसी और अपनी परेशानी को बता रहे हैं कि वो इस दुनिया से बहुत दूर जाना चाहते हैं नाइटिंगेल के साथ, जहाँ पर परेशानी और उदासी का नाम भी ना हो। अवे अवे फॉर आई विल फ्लाई टू दी, मैं तुम्हारे साथ दूर उड़ जाऊंगा। नॉट चैरिटेड बाय बैकस एंड हिज पार्ट्स, जहाँ शराब का देवता बैकस और उसके दोस्त अपनी बग्गी में मुझे ढूंढते हुए नहीं आएंगे। बट ऑन द व्यूलेस विंग्स ऑफ पोएजी, जहाँ मैं अपनी शायरी के पंखों के साथ उड़ जाऊंगा। दो द डल ब्रेन परप्लेक्सेस एंड रिटार्ड्स, चाहे मेरा उदास जहन मेरे रास्ते में रुकावट बनेगा। ऑलरेडी विद दी टेंडर इज़ द नाइट, लेकिन मैं तुम्हारे साथ पहले से ही बहुत खुश हूँ इस रात में। यहाँ पर जॉन कीट्स सोचते हैं कि उनकी उदासी, उनका जो ज़हन उदास है, वो शायद वहाँ पर भी उनका पीछा नहीं छोड़ेगा, क्योंकि वो सच में खुश होना चाहते हैं, खुशी को अपने इंजॉय करना चाहते हैं। एंड हैप्पीली द क्वीन मून इज़ ऑन हर थ्रोन, और चांद अपने तख्त पर बैठ चुका है। क्लस्टर्ड अराउंड बाय ऑल हर स्टारी फेयर्स, और उसके इर्द गिर्द तारे इकट्ठे हो गए हैं। बट हेयर देयर इज़ नो लाइट, लेकिन यहाँ पर अब कोई रोशनी बाकी नहीं है। सेव वट फ्रॉम हेवन इज़ विद ब्रेजेस ब्लोन, सिर्फ वही रोशनी जो हवा के साथ हम तक पहुँच रही है। थ्रू विंटरस ग्लोम्स एंड विंडी मोजी वेज, इन काई लगे दरख्त के मोटे पत्तों के दरमियान से गुजर कर जो रोशनी हम तक पहुँच रही है, सिर्फ वही रोशनी बाकी है, बाकी रोशनी गायब हो चुकी है। यहाँ पर कीट्स रात के उस नज़ारे के बारे में बात कर रहा है जो वो अपने इर्द गिर्द देख रहा है और उससे लुत्फ़अंदोज़ हो रहा है। आई कैन नॉट सी वट फ्लावर्स आर एट माई फीट, मैं नहीं देख सकता कि मेरे पैरों में कौन से फूल हैं। नॉर वट सॉफ्ट इंसेंस हैंड्स अपॉन द बोज, और ना ही मैं देख सकता हूँ कि टहनियों पर कौन से फूल लटके हुए हैं। बट इन एम्बाम डार्कनेस गस ईच स्वीट, लेकिन इस खुशबूदार तारीकी में मैं हर एक की मिठास को सूंघ सकता हूँ। वेयर विद द सीजनेबल मंथ एंड्यूस द ग्रास द थिकेस्ट एंड फ्रूट ट्री वाइल्ड, लेकिन इस खूबसूरत फूलों के महीने ने इन खूबसूरत घास और फूलों को पैदा किया है। अब जॉन कीट्स यहाँ पर मई के महीने की खूबसूरती बयान कर रहे हैं, जब फूल अपने पूरी तरह खिल कर आए होते हैं। White hawthorn and the pastoral eglantine, fast fading violets covered up in leaves, सारे जंगली फूल पत्तों के साथ कवर हो गए हैं। एंड मिड मैस एल्डेस्ट चाइल्ड, और ये मई के महीने में सबसे पहले खिलने वाले फूल हैं। द कमिंग मस्क रोज फुल ऑफ ड्यूवे वाइन, द मर्मरस हॉन्ट ऑफ फ्लाइज ऑन समर एव्स, और गर्मियों की शाम में मधुमक्खियाँ इन मस्क रोजेस के ऊपर दनदनाती हैं और अपना एक ग्रोह बना लेती हैं। यहाँ पर जॉन कीट्स जंगली फूलों के बारे में, ये जितने भी यहाँ पर नाम दिए हैं, ये जंगली फूल हैं जिनके बारे में बात कर रहे हैं, और वो इन जंगली फूलों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। उनकी खूबसूरती, मई के महीने में उनकी खूबसूरती को देखकर लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। डार्कलिंग आई लिसन एंड फॉर मैनी अ टाइम, और मैं इस रात की तारीकी को सुन सकता हूँ, और बहुत दफ़ा ज़िंदगी में। आई हैव बीन हाफ इन लव विद इज़ फुल डेथ, मैं इस पुरसकून मौत के साथ प्यार में पड़ा हूँ। कॉल्ड हिम सॉफ्ट नेम्स इन मैनी अम्यूज राइम, और मैंने इसको बहुत सारे खूबसूरत नामों से भी पुकारा है। टू टेक इन टू द एयर माई क्वाइट ब्रेथ, के ये इस खूबसूरत हवा में मेरी सांसों को लपेट में ले ले। यहाँ पर कीट्स मौत के बारे में बात कर रहे हैं। वो अपनी इस उदासी भरी ज़िंदगी से छुटकारा पाना चाहते हैं, और वो बता रहे हैं कि उन्होंने कई दफ़ा मौत का सामना किया है और उनको मौत से लगभग आधा प्यार हो चुका है। नाउ मोर देन एवर सेम्स इट रिच टू डाई, अब मैं पहले से भी ज़्यादा मरने की ख्वाहिश करता हूँ। टू सीज़ अपॉन द मिड नाइट विद नो पेन, और मैं इस तारीख रात में बगैर किसी तकलीफ़ के मरना चाहता हूँ। वाइल दाउ आर पोरिंग फॉर दाई सोल अब्रॉड इन सच एन एक्सटेसी, और तुम अपने इस खूबसूरत गाने में अपनी पूरी रूह फूंक रहे हो। स्टिल वुड दो सिंग एंड आई हैव ईयर्स इन वेन, जब मैं मर जाऊँगा तो क्या तुम ऐसे ही गाओगी। टू दाई हाई रिक्वायम बिकम अ सॉर्ड, तो तुम्हारा ये खूबसूरत गाना एक दुख भरे गाने में बदल जाएगा। यहाँ पर किड्स नाइटिंगेल से कह रहे हैं कि मेरे मरने के बाद भी तुम इसी तरह गाती रहोगी, फिर तुम्हारा ये गाना कौन सुनेगा। फिर तुम भी मेरी तरह उदास हो जाओगी कि तुम्हारा गाना सुनने के लिए कोई नहीं है।
Thou was not born for death, और तुम प्यारे परिंदे मरने के लिए पैदा नहीं हुए। Immortal bird, तुम लाफानी परिंदे। No hungry generation tread thee down, और कोई भी इन प्यासी इंसानियत तुम्हें मार नहीं सकती। The voice I hear this passing night was heard, और जो आवाज़ मैं इस गुजरती हुई रात में सुन रहा हूँ, was heard in ancient days, पुराने वक्तों में भी सुनी गई होगी। बाई एम्पर एंड क्लाउन, बादशाहों और बेवकूफ़ों ने सुनी होगी। परहैप्स द सेम सॉन्ग दैट फाउंड अ पाथ, शायद यही वो गाना है जिसने अपना रास्ता बनाया होगा। थ्रू द सैड हार्ट ऑफ रुथ, ये रुथ के उदास दिल में से भी गुजरा होगा। वन सिक फॉर होम, जब वो घर के लिए उदास थी। शी स्टूड इन टीयर, जब वो रो रही थी, खड़ी थी। अमिड द एलियन कॉर्न, बंजर मकई के खेत के दरमियान। The same that oftentimes had charmed magic casements opening on the form of perilous seas in fairy lands forlorn। ये वही गाना है जो जादुई किलों की जादुई खिड़कियों से सुना होगा, जो एक ख़तरनाक समंदर के किनारों पर खड़ी हुई हैं। यहाँ पर जॉन कीट्स असल में नाइटिंगेल के गाने के बारे में बात कर रहे हैं, जो उस लाफानी परिंदे के गाने के बारे में बात कर रहे हैं जो हमेशा से सुना जाता होगा। फॉरलॉन, द वेरी वर्ड इज़ लाइक अ बेल, ये जगह ऐसे लग रही है जहाँ पर एक बेल घंटी बज रही हो। टू टोल मी बैक फ्रॉम दी टू माई सोल सेल्फ, और ये घंटी मुझे मेरी असल ज़िंदगी में वापस धकेल रही हो। अड्यू, उड़ जाओ, द फैंसी कैन नॉट चीट सो वेल, अब ये ख्वाब मुझे ज़्यादा देर तक धोखा नहीं दे सकते। एंड शी इज़ फेम टू डू, और तुम तो इसी के लिए जानी जाती हो। डिसीविंग एल्फ, तुम धोखेबाज परिंदे। अड्यू अड्यू, उड़ जाओ, द प्लेंटिव एंथम फेड्स, अब तुम्हारा ये खूबसूरत गाना भी गायब हो रहा है, ख़त्म हो रहा है। पास द नियर मेडोज़, अब तुम्हारी आवाज़ उन सब्ज़ाज़ार में जा चुकी है। ओवर द स्टिल स्ट्रीम, और अब नदी की तरफ। अब द हिल साइड, और अब उन चट्टानों की तरफ। एंड नाउ इट इज़ बरीड डीप, और अब ये बहुत दूर जा चुकी है। इन द नेक्स्ट वैली ग्लेड्स, दूसरी नदियों की तरफ। वाज इट अ विजन, क्या ये सच था, और अ वेकिंग ड्रीम, या मैं ख्वाब देख रहा था। फ्लड इज़ दैट म्यूज़िक, अब वो गाना गायब हो चुका है। डू आई वेक, क्या मैं जाग रहा था, और स्लीप, या मैं सो रहा था। इस ओट के ज़रिए कीट्स हमें बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम ज़िंदगी की हकीकत से जितना भी भागने की कोशिश करें, लेकिन हम उससे भाग नहीं सकते। ख्वाबों में इंसान ज़्यादा देर नहीं रह सकता, उसे एक ना एक दिन अपनी ज़िंदगी की हकीकतों का सामना करना ही पड़ता है। और वही हुआ, नाइटिंगेल के ख्वाबों में ज़्यादा देर वो नहीं रहे और ज़िंदगी की हकीकत में वापस आ गए। यही है मेन आइडिया इस पोएम का। आज के लिए इतना ही। विल कम अप विद मोर वीडियोज़। थैंक यू।